अभी जिम की वजह से इसका जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो चेंज हो गया है थोड़ा, और ये मतलब अभी झुक के चलने लगा है। थोड़ा इसका तकलीफ ज़्यादा बढ़ गया। इसका ट्रीटमेंट भी हमने कराया, लेकिन ट्रीटमेंट से कुछ असर नहीं हुआ। दवा चालू है लगभग 6 महीने से, लेकिन कुछ असर नहीं हुआ। तो सर के बारे में पता चला, हमने बहुत सुना है सर के बारे में कि 2 या 3 सिटिंग में क्लियर हो जाता है, तो अभी हम वही ट्रीटमेंट लेने आए हैं। कैसा लगा? एक मिनट। यहाँ देखना, ठीक है, इस तरफ। कैसा लग रहा है अभी? ऐसे नीचे देखना, हाँ ऊपर। अभी ऐसा फ्री करो, रिलैक्स लग रहा है ना अभी?